हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स नेम यानी निर्माण वाहनों के नाम हिंदी और इंग्लिश में जिसके द्वारा निर्माण कार्य किया जाता है। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। बच्चों ये है बुलडोजर, हिंदी में इसे बुलडोजर कहते हैं। यह मिट्टी और मलबा हटाकर रास्ता साफ करता है। बच्चों ये है एक्सकवेटर, हिंदी में इसे खुदाई मशीन कहते हैं। यह जमीन खोदने और गड्ढे बनाने का काम करता है। बच्चों ये है क्रेन, हिंदी में इसे क्रेन कहते हैं। यह भारी सामान ऊंचाई तक उठाने में मदद करता है। बच्चों ये है डंप ट्रक, हिंदी में इसे डंप ट्रक कहते हैं। यह मिट्टी, पत्थर और रेत धोने का काम करता है। बच्चों ये है कंक्रीट मिक्सर, हिंदी में इसे कंक्रीट मिक्सर कहते हैं। यह सीमेंट, रेत और पानी मिलाकर मसाला तैयार करता है। बच्चों ये है रोड रोलर, हिंदी में इसे सड़क रोलर कहते हैं। यह सड़क को दबाकर सपाट और चिकना बनाता है। बच्चों ये है लोडर, हिंदी में इसे लोडर कहते हैं। यह मिट्टी और रेत उठाकर गाड़ी में भर देता है। बच्चों ये है बैकहो, हिंदी में इसे बैकहो कहते हैं। यह मशीन खुदाई और सामान उठाने दोनों काम करती है। बच्चों ये है ग्रेडर, हिंदी में इसे ग्रेडर कहते हैं। यह सड़क और जमीन को सीधा और बराबर करता है। बच्चों ये है फोर्कलिफ्ट, हिंदी में इसे फोर्कलिफ्ट कहते हैं। यह भारी डिब्बे और सामान उठाकर रखता है। बच्चों ये है पेवर, हिंदी में इसे पावर मशीन कहते हैं। यह सड़क पर डामर बिछाकर उसे चिकना बनाती है। बच्चों ये है स्किड स्टीयर लोडर, हिंदी में इसे स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। यह छोटी लेकिन ताकतवर मशीन है जो तंग जगह में काम करती है। बच्चों ये है ट्रेंचर, हिंदी में इसे ट्रेंचर कहते हैं। यह जमीन में लंबी खाई खोदता है। बच्चों ये है टावर क्रेन, हिंदी में इसे टॉवर क्रेन कहते हैं। यह ऊंची इमारत बनाते समय सामान ऊपर उठाता है। बच्चों ये है कंपैक्टर, हिंदी में इसे कंपैक्टर कहते हैं। यह मिट्टी और रेत को दबाकर जमीन मजबूत करता है। बच्चों ये है सीमेंट ट्रक, हिंदी में इसे सीमेंट ट्रक कहते हैं। यह इमारत बनाने की सीमेंट और सामान लाता है। बच्चों ये है एस्फाल्ट मशीन, हिंदी में इसे डामर मशीन कहते हैं। यह सड़क पर डामर बिछाकर सड़क मजबूत करती है। बच्चों ये है पाइल ड्राइवर, हिंदी में इसे पाइल ड्राइवर कहते हैं। यह जमीन में बड़े खंभे गाड़ता है ताकि इमारत मजबूत बने। बच्चों ये है स्क्रैपर, हिंदी में इसे स्क्रैपर कहते हैं। यह जमीन की ऊपरी मिट्टी हटाकर उसे बराबर करता है। बच्चों ये है ड्रैगलाइन एक्सकवेटर, हिंदी में इसे ड्रैगलाइन एक्सकवेटर कहते हैं। यह गहरी जगह और पानी के पास खुदाई करता है।